इस बंदे को आम आदमी समझने की गलती कभी भी मत करना, क्योंकि यह जैसा दिखता है वैसा है नहीं। यह दुनिया का सबसे मशहूर कलाकारों में से एक है जो लकड़ी से अजीबोगरीब तरह की चीजें बना देता है। तो सबसे पहले तो यह लकड़ी से एक ऐसा घोड़ा बनाने वाला है जिसे देखकर आप हैरान हो जाओगे। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। और लास्ट में लकड़ी से क्या ही गजब का घोड़ा बना दिया, मतलब कुछ भी।